इस प्रदेश में और इस देश में जब भी कोई इस तरह का मुद्दा मिलता है तो विपक्ष या अन्य पार्टियां उस अवसर को भुनाने में लग जाती है। अखिलेश भैया को ये अवसर मिला तो उन्होंने मुद्दे से भटका के इसी बीच वो जातिगत पर ला दिए। मतलब कि छत्री होने के नाते छत्री की सरकार है, ठाकुरों की सरकार है और धनंजय सिंह छत्री कुल से है, लिहाजा उनका संरक्षण मिल रहा है। मतलब कि एक अलग ही ट्रैक पे ले जाना किसी भी चीज को।